हेलो गाइज, आज हम आप लोगों को खांसी के लिए बेहतरीन 2 सिरप लेकर आए हैं। जो यह सिरप है काफ़ी अच्छा है, देख लीजिए। नंबर 1 बेनाड्रिल सिरप और नंबर 2 मैकबेरी एक्सटी सिरप। क्योंकि यह 2 सिरप जो हैं गाइज काफ़ी अच्छा सिरप है। अगर आपको पुरानी से पुरानी किसी भी प्रकार की खांसी की समस्या है तो आपको ये सिरप खरीद लेना है। क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे हैं, चाहे महिला हो या पुरुष या बच्चे, सभी लोग सर्दियों में काफ़ी परेशान होते दिखाई दे रहे हैं। इतना काफ़ी उनको खांसी की समस्या बढ़ती जा रही है कि वे अनेक प्रकार के लोकल सिरप यानी कि जेनेरिक सिरप लोग सेवन करते हैं और उनकी जो खांसी है बिल्कुल ठीक नहीं होती है और वे काफ़ी परेशान होते चले जा रहे हैं। ऐसे स्थिति में गाइज आपको अपने मार्केट में चले जाना है, किसी भी मेडिकल स्टोर पर जाकर बेनाड्रिल या मैकबेरी एसटी सिरप को खरीद लेना है। एक ही सिरप आपको खरीदना है, चाहे बेनाड्रिल सिरप हो या मैकबेरी एसटी। क्योंकि गाइज अगर आपको किसी भी प्रकार की खांसी की समस्या है या पुरानी खांसी हो या नई, शुरुआती तौर पर भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि आजकल आप लोग काफ़ी परेशान हो जाते हैं जब खांसी आने के कारण, क्योंकि इतना ज़्यादा आपको नुकसान होता है खांसी आते आते कि आप लोग खुद जानते हैं कि खांसी के कारण आपके शरीर में क्या क्या समस्या होती है। तो ऐसी स्थिति में आपको इसमें से कोई एक सिरप खरीद लेना है और ख़रीदने के बाद आपको अपने घर लेकर आना है और लेकर आने के बाद आपको सुबह और शाम यानी कि 5-5 ml सेवन करना है। अगर आपको ज़्यादा खांसी की समस्या है तो सुबह, दोपहर और शाम को 3 टाइम भोजन के बाद यूज करना है। अगर आपको हल्का आती है तो आप केवल 2 बार सुबह और शाम, अगर रेगुलर केवल 2 से 3 दिन सेवन करते हैं तो आपके पुरानी से पुरानी खांसी हमेशा के लिए गायब हो जाएगी। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर ज़रूर करें। क्योंकि हम आपके लिए रोज़ाना हेल्थ से रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।